बच्चों, हमारा आज का टॉपिक है घोंसला। जैसे इंसान अपने रहने के लिए घर बनाता है, ऐसे ही पक्षी भी अपने रहने के लिए घर बनाते हैं और उसी घर को हम घोंसला कहते हैं। जैसे घोंसला बना हुआ है, चिड़िया बनाए, अलग अलग तरह के पक्षी अलग अलग तरह के घोंसले बनाते हैं। लेकिन पक्षी घोंसला बनाते क्यों हैं, इसका कौन जवाब देगा? हाँ जी आदर्श, खड़े हो, आप बताओ। मैं पक्षी अपना घोंसला अंडे देने के लिए और अपने बच्चों को बड़े करने के लिए बनाते हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छा जवाब दिया आदर्श ने। अब घोंसले कई तरह के होते हैं। छोटे पक्षी छोटा घोंसला बनाते हैं और बड़े पक्षी बड़ा और पानी में रहने वाले पानी के रहने के हिसाब से बनाते हैं। तो ये सब अलग अलग तरह के घोंसले कैसे होते हैं और वे कौन कौन से पक्षी बनाते हैं, किस किस चीज से बनाते हैं, ये सब आज हमारे बच्चे बताएंगे आपको। तो सभी बच्चे रेडी? नंबर 1, छोटा घोंसला। इसे चिड़िया छोटे पत्तों और पंखों की मदद से बनाती है। नंबर 2, बड़ा घोंसला। इसे चील और कौवे बनाते हैं। पेड़ की नाजुक टहनियों की मदद से यह घोंसला बनता है। पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर इसे चील बनाते हैं। नंबर 3, हुआ घोंसला। इसे पक्षी कमजोर डाली को कुरेद कर बनाते हैं। इसे तोता और उल्लू बनाते हैं। नंबर 4, यह पानी में तैरने वाला घोंसला। ये हंस और बटेल पानी में बनाते हैं। नंबर 5, मिट्टी से बना घोंसला। यह पक्षी मिट्टी, झाड़ियाँ और पत्तों से बनाती है। नंबर 6, जमीन पर बना घोंसला। इसे बत्तख और मुर्गी पत्तों और झाड़ियों की मदद से बनाते हैं। वेरी गुड।